हेलो दोस्तों, आज हम ASUS का मिनी लैपटॉप है, इसमें हम SSD इंस्टॉल करेंगे। सबसे पहले हमने जो बेस के स्क्रूज़ दिए हुए हैं, सभी स्क्रूज़ को हम खोल लेंगे। इसमें टोटल 9 स्क्रूज़ है, एक स्क्रू मिसिंग है इसका। एक अच्छे मैग्नेट वाला स्क्रू ड्राइवर ले लीजिए। इसके सभी स्क्रूज़ की साइज़ सेम है, सिर्फ हिंज के 2 स्क्रूज़ को छोड़ के। जो ये 2 स्क्रूज़ आप देख रहे हैं, जो अब मैं खोलने लगा हूँ, ये हिंज के स्क्रूज़ होते हैं। इनकी लेंथ थोड़ी लंबी होती है और इसके ऊपर स्टॉपर रबर लगी होती है। फ़िलहाल इसकी जो स्टॉपर रबर है वो है ही नहीं, मिस हुई पड़ी है। इस मॉडल में जो मदरबोर्ड है वो बेस पे अटैच है और हमारा टच पैड बाहर की तरफ निकलेगा। हमने ओपनर की मदद से बेस और टच पैड के बीच में जो गैप होता है उसमें डाल के इसे अनलॉक करेंगे। ध्यान रखना कि कीबोर्ड और टच पैड की केबल लगी होती है इस पर। हमने टच पैड और कीबोर्ड की केबल को अनलॉक करके इसको निकाल लेना है। बस अनलॉक करना और केबल बाहर आ जाएगी आपकी। अभी हमने धीरे से टच पैड को और कीबोर्ड जो अटैच है इसको बाहर निकाल लेना है। अभी हमने सबसे पहले बैटरी को निकालना है। बैटरी का एक स्क्रू लगा हुआ है, इसको हमने खोल लेना है और बैटरी को धीरे से ऊपर उठा लेना है कनेक्टर की साइड से पकड़ के। अभी हमने जो इसकी हार्ड डिस्क लगी है इस पर 4 स्क्रूज लगे हुए हैं, इसको हम खोल लेंगे। जो हार्ड डिस्क की केसिंग है इस पर अभी हमने हार्ड डिस्क को स्लाइड करना है राइट साइड की तरफ। स्लाइड करके ऊपर से हमने इसे ऊपर एक साइड से उठा के बाहर निकाल लेना है। अभी जो केसिंग लगी है इस पे 4 स्क्रूज और लगे हुए हैं, इसको हमने खोल लेना है। ये आप देख सकते हैं, ये जो केसिंग है सिर्फ स्टील की पत्ती लगी होती है। इसके ऊपर एक रबर टाइप टेप स्टिक होगी, इसको भी उतार लेना हमने। और एक ब्लैक कलर की टेप स्टिक होगी, ये भी उतार लेना। ये जो होल्ड करके रखती है हार्ड डिस्क को स्लाइड करने के लिए। अभी हमने इसमें SSD डालनी है 240 GB। क्रूशियल ब्रांड की यूज़ कर रहे हैं हम। ये SATA SSD डालेंगे हम इसमें। अभी हमने इस पे जो स्टील टेप लगी है, पहले टेप को स्टिक कर लेंगे। ये टेप है ताकि जब निकालना हो तो हार्ड ड्राइव को स्लाइड कर सकते इसे होल्ड करके। और जो ये रबड़ है ये ऊपर लगाने के लिए है। इस पर थोड़ी बहुत ही ग्लू लगी होती है, उससे ये स्टिक हो जाता है। अभी हम जो इसकी पत्तियां हैं केसिंग वाली वो लगाएंगे, उसको टाइट कर देंगे। ये जो ग्लू है तकरीबन इसमें से काफ़ी उतर गई है, हम इसको दोबारा ग्लू लगा के चिपका देंगे। पहले केसिंग के चारों स्क्रूज को टाइट कर लेते हैं। अभी हमने SSD को अंदर फिट करके स्लाइड करना है मदरबोर्ड की कनेक्टर की तरफ। इसके ऊपर हमने जो ये टेप वाली रबड़ है इसको लगा देंगे।
अभी हमने बैटरी को फिट करना है। पहले थोड़ा ब्रश मार लेंगे, डस्ट वगैरह है इसमें काफ़ी। फ़िलहाल हम सर्विस नहीं कर रहे, सिर्फ ऊपर से क्लीन कर रहे। बैटरी को जस्ट इसके ऊपर रखना है, जो कनेक्टर वाला साइड है उसको कनेक्टर वाली साइड पे रख के प्रेस कर देना है, और ऊपर से एक बैटरी का जो स्क्रू है उसको हमने टाइट कर देना है। अभी हम इसके ऊपर जो हमारा टच पैड और कीबोर्ड है इसको अटैच करेंगे। इसको आप ऐसे भी लगा सकते हैं, अगर इसमें दो ऑप्शंस होती है कि हम केबल लगा के फिर बैक साइड की तरफ से भी लगा सकते हैं, वो भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ऐसे कीबोर्ड वायर वगैरह लगाने में थोड़ी सी दिक्कत आती है, ये आप देखते हैं, मैं आपको करके दिखा देता हूँ एक बार। ये आप ट्वीज़र की मदद से लगा सकते हो, वरना आपको मैं दूसरा साइड दिखा देता हूँ। अगर आपने लगाना वो आपको पहले केबल्स लगानी है। ये देखिए केबल निकाल के दिखा देता हूँ। पहले हमने केबल को अटैच करना है अंदर, फिर लॉक कर देना है। ठीक है, ऐसे ही जो टच पैड की केबल है इसको हमने अंदर डाल के ऊपर से लॉक कर देना है। अभी हमने टच पैड और कीबोर्ड को इसके ऊपर फिट कर देना है, और सभी साइड से प्रेस कर देना। एक मिनट, इसमें आई थिंक हार्ड डिस्क की केसिंग के स्क्रूज नहीं लगाए मैंने, ये दोबारा खोल के मैं लगा देता हूँ। इसको अब हम ऊपर से होल्ड करके निकाल लेंगे। अब जो हार्ड डिस्क की केसिंग के 4 स्क्रूज थे वो हम टाइट कर देते हैं। अभी हमने ऊपर रख के टच पैड को सभी साइड से प्रेस कर देना है ताकि ये प्लास्टिक के लॉक्स लॉक हो जाए, और जो बेस के सभी स्क्रू से उसको टाइट कर देना है। सबसे पहले हिंज के 2 स्क्रू से इसको हम टाइट कर देंगे, फिर बाकी के बेस के स्क्रूज़ को हमने टाइट कर देना है। शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, और वीडियोस के लिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए नई नोटिफिकेशंस के लिए। लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए अगर आपको इससे कोई मदद मिली हो। अभी हम इसे ओपन करके एक बार ऑन करके देख लेंगे। ये हमारा लैपटॉप ऑन हो गया। शुक्रिया।